हेलो दोस्तों, मैं शेखर प्रेम कवि आपके बीच में फिर दोबारा एक अपने नई लेखन के साथ आया हूँ। एक ऐसी कविता जिसका शीर्षक है बेटी का कर्ज। तो आइए सुनते हैं और देखते हैं क्या लगता है इसमें। बेटी का कर्ज अब मैं कैसे चुकाऊंगा, बेटी का कर्ज अब कैसे मैं चुकाऊंगा, आखिर बाप हूँ बाप ही कहलाऊंगा। नन्ही सी परी जब घर में आई तो खुशियों की चाबी साथ लाई। नन्ही सी परी जब घर में आई तो खुशियों की चाबी साथ लाई। पालन पोषण में कोई कमी नहीं लाऊंगा, आखिर बाप हूँ बाप ही कहलाऊंगा। मेरी बिटिया जब 5 वर्ष की हुई तो उसके नाम एक एफडी कराई। मेरी बिटिया जब 5 वर्ष की हुई तो उसके नाम एक एफडी कराई। सोचा बड़े ही शान से शादी रचाऊंगा, आखिर बाप हूँ बाप ही कहलाऊंगा। बड़े ही लाड़ से पाला है उसको, संसार की खुशियाँ दिलाई उसको। बड़े ही लाड़ से पाला है उसको, संसार की खुशियाँ दिलाई उसको। पढ़ा लिखा कर नई पहचान बढ़ाऊंगा, आखिर बाप हूँ बाप ही कहलाऊंगा। गंदी नज़रों से बचाने के लिए, समाज में परिवार बनाने के लिए, भाई बहन के रिश्ते का पाठ पढ़ाऊंगा, आखिर बाप हूँ बाप ही कहलाऊंगा। अब समय आ गया बेटी के ब्याह रचाने का। अब समय आ गया बेटी के ब्याह रचाने का। सारी उम्र पैसा जोड़ा अपनी इज्जत को बचाने का, लेकिन लड़का चुनने के लिए मैं पगड़ी का मान डिगाऊंगा, आखिर बाप हूँ बाप ही कहलाऊंगा। सबने बेटी को देखा तो काम मेरे संस्कार आए। बेटी अच्छे है कहकर मेरी इज्जत को बढ़ाए, लेकिन दहेज कितना दोगे यह सुन नहीं पाऊंगा, आखिर बाप हूँ बाप ही कहलाऊंगा। जितना उम्र भर में जोड़ा वह सब भी कम पड़ा। जितना उम्र भर में जोड़ा वह सब भी कम पड़ा। दहेज की लालच ने क्यों बेटी का विश्वास छोड़ा। दहेज देने के लिए मैं घर भी कर्जा खाऊंगा, आखिर बाप हूँ बाप ही कहलाऊंगा। आंखें भी नम हो गई बेटी तेरी विदाई में। आंखें भी नम हो गई बेटी तेरी विदाई में। पगड़ी भी नीलाम हो गई दहेज की समाई में। पर तेरी खुशियों के लिए मैं दुनिया से लड़ जाऊंगा, आखिर बाप हूँ बाप ही कहलाऊंगा। आखिर बाप हूँ बाप ही कहलाऊंगा। धन्यवाद।